बिहारी चिकन कश्मीरी तरीके से पकाने के लिए सबसे पहले सरसों तेल में डाले पंजाबी प्याज, फिर नीचे लिखी सामग्रियों को मिलाकर प्याज का बना दे ऐसा मिजाज। अब टमाटर नमक मसालों के साथ 2 मोटे लहसुन भी मिलाए आज, फिर इन सब में चिकन को भुनने का करे कामकाज। अब पानी मिलाकर आई ढक्कन बंद होने की आवाज, फिर कुछ खास मसालों को भून पीस कर बना बिहारी मसाला इन कश्मीरी अंदाज। इस रेसिपी की फरमाइश करने वाली है किशनगंज से शहनाज। इसे खाकर उनके शौहर ने खुशी से निकाली अपनी पुरानी बजाज और बंद कर दी शहनाज की दोनों दराज।